ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। ତ ଆଜି ଭିଡ଼ିଓଟା ମୋ ନବମ ଶ୍ରେଣୀର ଟୁ ଏ ର ପାର୍ଟ ବି ଏଟା, କାହିଁକିନା ଟୁ ଏ ର ମୁଁ 15 ନମ୍ବର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଛାଡ଼ି ଦେଇଥିଲି। ତ ଯେଉଁ ଆମର ବାସ୍ତବ ସଂଖ୍ୟା ଅନୁଶୀଳନର ଟୁ ଏ ର 15 ନମ୍ବର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମୁଁ ଛାଡ଼ି ଦେଇଥିଲି, 14 ନମ୍ବର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଛାଡ଼ି ଦେଇଥିଲି। 16 ନମ୍ବରଟା ନା 15 ନମ୍ବରଟା ଲେଖିଛି, ଏକ ବ୍ୟକ୍ତ ଚାରି ଓ ଏକ ବ୍ୟକ୍ତ ପାଞ୍ଚ ମଧ୍ୟରେ 4 ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ନିର୍ଣ୍ଣୟ କର। ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ଟିକେ କହିଦେଉଛି, ତ ଆମେ ଯଦି ଦୁଇଟା ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାର ମଧ୍ୟବର୍ତ୍ତୀ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିବା, ତ ତାର ସିଷ୍ଟମ ହେଉଛି ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି ବାଇ ଟୁ। ଏ ଗୋଟେ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ଆଉ ବି ଗୋଟେ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା। ଯଦି ଦୁଇଟା ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ହୁଅନ୍ତି ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି ବାଇ ଟୁ, ବା ଆମେ ତାକୁ ଲେଖିପାରିବା 1/2 ହୁଲ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି। ତ ଏମିତି ଯେତେ ବାହାରିଲା, ତ ଧର ମନେ କରନ୍ତୁ ଏଠି ସି ବାହାରିଲା, ତ ପୁଣି କରିଦେବା ଆମେ କ'ଣ 1/2 ଏ ପ୍ଲସ୍ ସି। ତ ଏଇ ଆମ ଝିଅ ଗୋଟେ ବାହାରିବ, ମନେ କରନ୍ତୁ ଏଇଟା ଡି ବାହାରିଲା ଉତ୍ତର, ତ ପୁଣି ଆମେ ଆହୁରି ଗୋଟେ କରିପାରିବା 1/2 ହୁଲ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି। ତ ଏମିତି ଆମେ କେତେ ବି କାଢ଼ି ପାରିବା, ମନେ କରନ୍ତୁ ଦେଖନ୍ତୁ ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି ବାଇ ଟୁ, ତ 1/2 ହୋଲ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି କାଢ଼ିବା। ତ ଏଇ ସୂତ୍ର ପକେଇକି, ତ ଏଠି ମୁଁ ଏଇଟା ମାନେ ଆମର ଏକ ଯୁକ୍ତ ଚାରି ଆଉ ଏକ ଯୁକ୍ତ ପାଞ୍ଚ ମଧ୍ୟରେ ମୁଁ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରୁଛି, ତ ଯେଉଁଠିକି ଏ ଗୋଟେ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ଆଉ ବି ଗୋଟେ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା 1/2 ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଏ ହାଫ୍ ଇଣ୍ଟୁ ହୋଲ୍ ଇଣ୍ଟୁ 1+4 ପ୍ଲସ୍ 1/5, ତ ମିଶାଇ ଦେଲେ ଗୁଣି ଦେଲା ପରେ ତ 9/40 ହେଲା। ତ ତାପରେ ପୁଣି ଦେଖନ୍ତୁ 1/2 1/4 ପ୍ଲସ୍ ଏଇ ଯେଉଁ ମିଶାଳ ଫଳଟା ଏଠି ବସିଲା, ତ 9/4, ତ ଏହା ଏହା ମଧ୍ୟରେ ପୁଣି ଗୋଟେ ବାହାରିଲା। ତ ଏମିତି ଆମେ ଶହ ଶହ କାଢ଼ିପାରିବା, ମୁଁ ଏଠି ମାତ୍ର 4 କାଢ଼ିଛି। ତ ଏଠି 19/80 ହେଲା, ତାପରେ ପୁଣି 1/2, ତ ଏଇ 1/4 ପ୍ଲସ୍ 1 ମାନେ 19/80, ତ 19/80। ତ ସମାନ ଆମେ ତାକୁ ଏଠି ଭିତରଟା ମିଶାଇ ଦେଇକି ତ ଗୁଣି ଦେଲେ କେତେ ହେଲା 39/160। ପୁଣି ଦେଖନ୍ତୁ 1/2 1/4 ପ୍ଲସ୍ 39/160 ସମାନ 1/2 ହୋଲ୍ ଇଣ୍ଟୁ, ଏଇଟା ତ ମିଶାଇ ଦିଆ ହେଲା, ଏଥିରେ ମିଶାଇ ଦେଲା ପରେ ତ ଏହା ସହିତ ଗୁଣି ଦେଇକି ଆମେ ଲେଖିଦେଲେ ଅର୍ଥାତ 1, 2, 3, 4 ଅଲରେଡ଼ି ବାହାରି ପଡ଼ିଲା। ତ ଏଇ ସୂତ୍ର ପକେଇକି ଆମକୁ ପୁଣି ମାଗିଛି ଯେ 16 ନମ୍ବରଟା, ତ 16 ନମ୍ବରଟା ପାଇଁ ଆମେ ପୁଣି କାଢ଼ିପାରିବା। ତ ଭିଡ଼ିଓ ତ ବହୁତ ଲମ୍ବା ହେବ, ତ ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ଲେଖିଦେଉଛି ତାପରେ ବୁଝାଇଦେବି। ତ ଏଇଠି ଦେଖନ୍ତୁ, ତ ଏଇଟା ବି ସେଇଭଳିଆ 1/2 ସୂତ୍ର ପଡ଼ୁଛି, ତ ସେ ଲେଖିଛି ତ -1/2 -1/2 ଓ 1/3 ମଧ୍ୟରେ 3 ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ନିର୍ଣ୍ଣୟ କର। ତ 3 କାଢ଼ିବା ପାଇଁ ଦେଖନ୍ତୁ ହାଫ୍ ହୋଲ୍ ଇଣ୍ଟୁ -1 ପ୍ଲସ୍ 1/2 ପ୍ଲସ୍ 1/3, ତ ଏଇ ଦୁଇଟାକୁ ମୁଁ ମିଶାଇ ଦେଲି, ତ କେତେ ହେଲା -1/6 1/2 ସହିତ ଗୁଣିଦେଲି -1/12 ହେଲୁ, ତ ଏଇଟା ଗୋଟେ ବାହାରିଲା। ତ ପୁଣି 1/2 ତ ହୋଲ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇଟା ଗୋଟେ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ପ୍ଲସ୍ ଏଇଟା ଯେଉଁ ବାହାରି ଥିଲା ମିଶାଇ ଦିଆହେଲା, ତ ମିଶାଣ ମାନେ କ'ଣ କି ଏଇଟା ମିଶାଣ ଏଇଟା ମାଇନସ୍ ଅଛି, ତ ଖୋଲିଦେଲେ ଏଇଟା କେତେ ମାଇନସ୍ ହେଇଯିବ, ତ ସେଥିଲାଗି ମାଇନସ୍ ରଖାହେଇଛି। ତ ହେଲା କେତେ ଏଟାକୁ ଏଟାକୁ ମିଶାଇ ଦେଲା ପରେ -1/6 ହେଲା -7/12, ତ 1/2 ଗୁଣି ଦେଲା -7/24, ତ ଠିକ୍ ସେଭଳିଆ 1/2, ତ ଏଠି 24 ଆଉ 2 ଲସ୍ ବି 24 ହେଲା, ତ 2 ହରିଦେଲେ 12, ତ ଏ ଦୁଇଟାକୁ ମାତ୍ର ଖାଲି ମିଶାଇ ଦିଆହେଲା ଆଉ କିଛି ନାହିଁ। ତ -12/24 ତ 19/24 ହେଲା, ଟୋଟାଲ ହେଲା -19/48। ମେନ୍ କଥା ମନେ ରଖନ୍ତୁ, ମାନେ ଯେତେ ବଡ଼ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ହଉ ଆମେ ତାକୁ ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି ବାଇ ସୂତ୍ରର ମାନେ ହାଫ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି ମାନେ ଅର୍ଥାତ୍ ଏ ଏ ଓ ବି ଯଦି ଦୁଇଟା ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ହୁଅନ୍ତି ହାଫ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି, ତ ଏଠି ଯଦି ଉତ୍ତର ବାହାରିଲା ଟୋଟାଲ ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି ଏଠି ମିଶିକି ସି ବାହାରିଲା, ତାହେଲେ ହାଫ୍ ଇଣ୍ଟୁ ପୁଣି ଏ ପ୍ଲସ୍ ସି ବି ଆମେ ନେଇକି ପୁଣି କାଢ଼ିପାରିବା। ତ ଏଠି ଯେଉଁ ମନେକୁ ଦି ବାହାରିଲା ପୁଣି ହାଫ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଏ ପ୍ଲସ୍ ଡି, ତ ଗୋଟେ ନେଇପାରିବା, ଏମିତି ଅନେକ ପାଇପାରିବ। ତ ଏଇ ସୂତ୍ର ଅନୁସାରେ ଆମେ କାଢ଼ି ମୁଁ କେବଳ କାଢ଼ିଲି ଆଉ କିଛି ନାହିଁ। ତ ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ବୋଧେ 17 ନମ୍ବରଟା, 27 ବ୍ୟକ୍ତ 7 ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାଟିକୁ ଅସରନ୍ତି ପୌନଃପୁନିକ ଦଶମିକ ରୂପେ ପ୍ରକାଶ କରନ୍ତୁ। ଦେଖନ୍ତୁ ଆମେ ତାକୁ ଭାଗ କ୍ରିୟା ପ୍ରଣାଳୀରେ କାଢ଼ିଦେବା, ତ 27 ର 7 ହରିଦେବା, 7 ରେ 21 ପକାନ୍ତୁ, ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି 6 ଭଳିଆ, ତ ତାପରେ ପକାନ୍ତୁ 7 ଦଶମିକ ପକେଇଲେ 0 ବସିଲା, 7 8 56, ତାପରେ 4, ତ ଏଠି 0 ବସିବ ଗୋଟେ, କାହିଁକି ଯେହେତୁ ଦଶମିକ ପରେ ଆମେ ପକାଉଛନ୍ତି ଦଶାଂଶ ସ୍ଥାନରେ, ତ 7 5 35, ତ 5 0 ହେଲା, 7 7 49, 1 ତର ତୁ 10 ହେଲା, ତାପରେ 7 7, ତାପରେ 3 ହେଲା, ତାପରେ 7 28, ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ 2 ହେଲା, ତ 2 ହେଲେ ତ ତାପରେ କେତେ 0 ହେଲା, 7 3 7 2 14, 14 ହେଲା, ତ 20 ରୁ 14 ହେଲା ଆଉ 6 ରହିଲା, ବୋଧେ ଏଇଟା ଦେଖା ହେଉଛି
हाँ छ देखा तो देखो ये कौन है तो पुणी छ जेत पलैल पुणी ये जो प्रोसेस प्रथम उल्लेख ला एक दिन छ पुणी ये जो कर पुणी एग्जाम गोटे लंबा प्रोसेस हम अर्थात ये आठ पाँच सात एक चार दुई पुणी पड़ो तो एमती पुणी लास्ट को छ बाहर पुणी आम पकड़े आहरी भी पुणी से लास्ट को छ पड़ो पुणी से आठ पुणी कत षाठी हो पुणी सतटा छपन पड़ो तापर पुणी चार उल्लेह पुणी सात पंचा पैंतीस पड़ो एमती पड़ पड़े चलो अर्थात यहीटा केवल रिपिटेसन हो चलो है अर्थात जेहतु ये छः बड़ी था पुणी से छः बड़ी तो ठीक अच्छे एवं हो गला सतैश तो सात पर असरती पौन पुणी को दस मिनट को आम प्रकाश करदे अर्थात केतला एनसर ठीक अच्छे तापर देखो अठर नंबरटा से नाइन रार को सामान एक रोली प्रमाण कर हाँ प्रमाण कर सपोज आम एक्स धन ना के पॉइंट नाइन ओके तो जदि आम एक्स एक धरले लेट मन कर एक्स इज इक्वल टू पॉइंट नाइन रु बार है अर्थात टेन एक्स तो एपट जब आम दस गुण सेपट आम दस गुण दवा तो दस गुण देखे गोटे नौ एपट पड़े आस नौ दशमिक नौ बार हो कहीं नौ दशमिक नौटा के दशमिक नौ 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 एमती चलता ना तो जदि नौ गोटे नौ पलैला आउ रहा नौ बार ठीक अच्छे तो आम ये दैट इम्प्लाइज टेन एक्स रु एक्स वियोग करदे फेड़ीदे तो जदि आम एटार एट खोज तो यू एटा को फेड़दे सामान हम तो माइनस दशमिक नौ बार तो ये देखो दशमिक नौ एपट मैं फेड़दे चलीगला आउ रहा कत नाइन एक्स इज इक्वल टू नाइन दैट इम्प्लाइज एक्स इज इक्वल टू नाइन बै नाइन इज इक्वल टू वन अति सहज प्रोसेस केवल टेन एक्स मेथड को मैंने एक्स इज इक्वल टू ये आमको प्रमाण करा पड़ो आ कि ना तो प्रबल वर्षा है तो साउंड क्रिएट हो तो मो अठर नंबर कर सारे टी रेस्ट देखिए कर देखो तापर अच्छी पॉइंट वन पॉइंट टू नाइन हाँ बार को एक दशमिक तीन रूप में प्रकाश कर तो ठीक अच्छे आम गोटे कौन कर एक्स इज इक्वल टू नहीं जावा तो एक दशमिक दुई नौ बार दैट इम्प्लाइज देखो टेन एक्स इज इक्वल टू के दुईटा एपट पड़े आस बार दशमिक नौ बार दैट इम्प्लाइज शहे एक्स कर दिखाँ कहीं गोटे नौ अंक आने शहे एक्स इज इक्वल टू के वन टू नाइन पॉइंट नाइन बार है तो जे देखो शहे एक्स रु आम तो एक्स को खेड़ दबा तो देखिए शहे एक्स रु आम टेन एक्स को वियोग करदे दैट इम्प्लाइज है शहे एक्स तो ये दस एक्स को फेड़ दबा यू तो माइनस टेन एक्स इजिकल टू के वन टू नाइन पॉइंट नाइन बार माइनस ट्वेल्व पॉइंट नाइन बार तो ठीक अच्छे आम एट फेड़ दे शहे एक्स रु दस एक्स गले नबे एक्स सामान देखु नौ दुई गले सत दुई गले एक शहे सतर हो कहीं तो पॉइंट नाइन तो आम जब ए वन टू नाइन पॉइंट नाइन तो ए दुई पॉइंट नाइन फेड़ दवा तो पॉइंट नाइन तो कटिगला आ नौ दुई गले सत दुई गले एक एक शहे सतर है दैट इम्प्लाइज एक्स इज इक्वल टू शहे सतर वियुक्त नबे इजिकल देखते लघिष्ट करदे तेरह नुआ शहे सतर हो तो दस नुआ नबे हो गला सामान हो एक दशमिक तीन मानने अर्थात प्रमाण हो गला तो या पर देखा तो ये सब को आम लेट एक्स नहीं कर मन करूँ पुणी एक्स नहीं टू पॉइंट थ्री फोर नाइन रार देती सामान तो के दुई दशमिक तीन पाँच कर तो ठीक अच्छे मुझे फास्ट नौ एक्स इजिकल टू ये तो टेन एक्स इजिकल टू के दुई तीन दशमिक चार नौ बार तो शहे एक्स नि तो शहे ना हजार एक्स नहीं दिखाँ हजार शहे एक्स इजिकल टू के तो दुई तीन दशमिक दुई तीन चार दशमिक नौ बार तो दैट इम्प्लाइज कत तो हजार एक्स कर दिखाँ एक्स इजिकल टू टू थ्री फोर नाइन पॉइंट नाइन रार कहीं से तो असरती पौन पौनिक तो नौ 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 चलो तो कहीं देखो हजार एक्स रु शहे एक्स को आम फेड़ दैट इम्प्लाइज हजार एक्स माइनस शहे एक्स तो जेतु एटा एटा है तो यटारू ये फेड़ कहीं यार मूल्य सामान तो दुई तीन चार नौ दशमिक नौ फेड़ दुई तीन चार दशमिक नौ बार ठीक अच्छे तो सामान के हजार रु शहे पड़ेगा और रहा नौश एक्स इज इक्वल टू रहा तो यहाँ फेड़ी दिंतु नौ रु चार गले पांच तो चार तीन गले एक
और ला 3 लो 2 गने 1 2 तो दैट इंप्लाइज x इज इक्वल टू तो 2 1 1 5 वियोग तो 900 समान देखि दंतु तो एटा कर दवा केते तो 100 कर दवा 100 नुआ 100 कर देले हम दशमी करिया सुविधा हो तो सब बेले 100 कर दे 100 नुआ जदी 900 छि एकु 9 हरि देले ठीक से बेले बाहर पडियो अर्थात 235 हबो समान हे गेला 2.35 18 नंबरटा सरी गला त 19 नंबरटा कहू छु तो 19 नंबरटा देखंतु जेचि परिमेय रूप रे प्रकाश करंतु देखंतु जेतु दैचि 0.1 रो बार समान आमे ताको एक्स नै जीवा तो एक्स इक्वल केते हैला 0.1 रो बार रोई छि तो ठीक अछि तो दैट आर रिप्लेस 10x कर दवा 10x इक्वल टू लिखि दवा कते 0.1 1 पले आसी तो जेतु एटा केते हो 1.111 एटा हो कि नै तो गुटे एक पले आसी राइट माने पड़ को जेतु हम 10 गुणी दो तो या जदे 10 गुणी या जदे 10 गुणी तो 1.1 रो बार हे तो दैट इक्वल्स कर दो केते 10x माइनस x समान 1.1 रो बार माइनस 0.1 रो बार तो 0.1 रो बार 0.1 फेटी देले चले जीवो तापर रहला 9x = 1 दैट इक्वल्स x = 1/9 तो 2i भी ना हां 2i भी देखा तो पड़ छी तो x = केते 0.11 रो बार अर्थात एटा केते होबो तो 0.11 × 1 × 1 × 1 हम चलला तो देखि दियंतु तो x = तातिक नियाला दैट इंप्लाइज 10x कर दियंतु 10x = केते होची 0.11 तापर बार चलला तो 1 रो बार तो ठीक अछि समान एट देखि दियंतु 10x = 100x कर दियंतु 100x = दुइटा दुइटा अछि कि नै तो 1 1 1 चलला तो एठी 1 1 काम वाले पडियो तो आउ रहले 1 रो बार ठीक अछि डबल वन बार तो समान कौन करिया तापरे तो तापरे हमें तब फेड़ी दबा तो 100x रु x को फेड़ दबा दैट इज 100x माइनस x इक्वल टू तो एटा फेड़ा नहीं का तो 11.11 फेड़ा नो 0.1 रो बार दैट इज केते जीवो 99x इक्वल टू केते होला तो 11 रु सेति की 1 1 पढ़ाइले आउ रहला 11 तो 11 दैट इज प्लस x इक्वल टू 11 वियोग तो 99 हैला तो एंटी हमें सब को x नहीं करी परिया किछ असुविधा है तो ता पर देखि 0.89 लो बात दे छी तो दैट इज प्लस हम कर दो भाई x इक्वल टू 0.89 रो बा दैट इज प्लस 10x इक्वल टू एट 10 गुण दो पर तो 10x केते होइयो तो 89 पड़े 100x कर दो 100x इक्वल केते होइयो दीटा सब तो 100 गुण 89 ने पड़ो पड़े 89.89 रो बा तो दैट इज प्लस हम फेड़ी दो 100x रो x 100x माइनस x इक्वल टू केते होला तो 88.89 रो बार माइनस 0.89 रो बार दैट इज प्लस हेला केते 99x इक्वल टू 89 सॉरी 89 एटा 89 कहिना सेटा तो एको टा फेडान हो गेला दैट इज ब्लज एक्स इक्वल टू कते हो गेला तो 89/99 ठीक से बड़ा मैं ता पर गुटा भी कर दउ छी तो एंते हमें सब करी परिया मु आ बेसी को नहीं तो बहुत अछि तो पॉइंट 1 2 3 तो पॉइंट 37 अछि तो देखो दो एटा तो 0.37 अछि लेट x = हमें नबा 0.37 तो ए 0.37 तो हम जानि जंदी तो 37.37 37 37 इन चलला तो हम तो जदी 100 जदी ए जो 37 गुटा एपडो पळेला आ 37 रहला तो ठीक अछि हम से तो एटा को फेड़ी दवा तो 37.37 माइनस 0.37 तो हमें जे तो याद 100 रे x गुण फेड़ी दे तो जते एटा गुटा समीकरण तो याद रु जदि हम एटा न फेड़ु छन तो यार मूल्य बदल जीवो तनो जे तो हम x फेडले तो x बदल रे हम एटा भी एको फेड़ि परिया एटी x फेड़िया कथा जे तो पुट x फेड़ल तो x बदल रे हम एटा बसे देले एटा फेड़ देले तो काई ना हमकु जे परिमेय संख्या प्राप्त करियाबो तो 99x इज इक्वल टू कतेला 37 तो एटा फेड़ा हो दैट इज x इज इक्वल टू 37/99 हला तो तापटा देखंतो आउरे तो पॉइंट ओ लेट x = कते अछि तो 1 2 3 रो बार अछि त
तो आम ये कौन करदे 100x करदे 1000x नियंतु कहीं तीन टा जाक को आम आने को अच्छे तो 1000x इज इक्वल टू तो 123.123 बार कहीं जेहेतु ये सामान के 123 तो 123.123 पुणी 123 तो एमती चलता तो गोटे 123 जेहेतु आम 1000 गुण दे तो गोटे 123 एपट को पलैला आ रही तो दैट इज आम फेड़ दबापर 1000x माइनस एक्स सामान 123.123 रो बात माइनस 0.123 कहीं आम जेहतु एक्स फेड़े तो एक्स मूल्य भी फेड़े तो दैट एम्पेज के तो 1000x रु गोटे एक्स पड़ेगा 999x माइनस इज इक्वल टू के 123 दैट एम्पेज एक्स इज इक्वल टू 123 बाई 999 सरी गला अति सहज किसी कष्ट न खाली एक्स नहीं कि समाधान कर तो तापर देखंतु दैछि केते तो x इज इक्वल टू नबा केते 3 2 तो 1 रो बार अछि तो देखि दो समान हम केते 10x नै जीवा केते हे गेला तो 3 दशमिक 2 1 रो बार तारे रे जदि हम 100x नबा समान केते हे जीवा 3 2 दशमिक 1 रो बार दैट इज दैट जदि हम 100x इज इक्वल टू 3 2 1 दशमिक 1 रो बार नबा तो एटी हम आउटे शून्य बसिया पडियो देख दिखु तो ये कौन हम आम एटा को फेड़िया कहीं फेड़ हेन तो ये यहाँ अच्छी तो ये भी अच्छी तो यहाँ को यहाँ फेड़ी दे सुविधा हम तो 1000x माइनस 100x समान तो 3 2 1.1 रो बार माइनस 3 2.1 रो बार ठीक है तो दैट इज फेड़ी दबा आम तो 1000 रु 100 गले 900x ये गोटे कैसे हो तो 3 2 1 रु 32 फेड़ दबा 11 2 9 तो 11 3 गले 8 तो 2 रही तो 289 है दैट इम्प्लाइज एक्स इज इक्वल टू कैसे 289/900 तो यही फर्मूला पकड़ के से टोटल से जो 19 नंबरटा कर तो देते माइनस 0.54 रो हाँ बार दे तो आम ठीक सेमती नहीं पारे एक्स इज इक्वल टू नहीं गले तो 10x इज इक्वल टू के 5 -5.4 रो बार दैट इम्प्लाइज एक्स के देख दिखा तो 100x करदे 100x इज इक्वल टू के -5.4.4 रो बार दैट इम्प्लाइज आम ये कौन करिया तो यहाँ को फेड़िया तो 100x -10x समान -5.4.4 तो ये देखो आम फेड़ चिन्ह देखीद ये प्लस हो तो प्लस 5.4 रो बार कहीं जो आम ये फेड़ दबा फेड़ देखिए लिखिया -5.4 तो यह प्लस हो तो दैट इम्प्लाइज 100x 90x इज इक्वल टू तो 5 गले के 14 5 9 तो 49 -49 रहा दैट इम्प्लाइज एक्स इज इक्वल टू के -49/90 सर तो देखो तापर अच्छे आम 6.89 रो बार 9 उपर बार अच्छे तो 10x जो मुझे नौ तो के 6 8 टाइपुर पड़े तो 6 8 कहीं 6 अच्छे अलरेडी पूर्ण संख्या तो 6.89 रो बार सामान के 6.99999 चलना तो देखो तापर मुझे पुणी गोटे 10 गुण लिया दिखा तो कौन 100x होगा तो ये के 6 8 ये जो 9 9 भितर गोटे 9 इपुर पड़े तो आउ रहा नेक्स्ट 9 जगह पुणी रहा तो 100x -10x करदे आम फेड़ी तो 6.8.9 यहाँ जो होता से -6.8.9 फेटदेली सामान फेटदेला देखो ये 0.9 तो कटिज 6.8.9 68 गले आज 6.21 तो 90x 100x 10x पड़ेगा तो 90x इज इक्वल टू ये दैट इज एक्स दिखाँ 6 2 1 विभक्त 90 तो आप लगेजा आप करदेगा तो तापटा देखिए कहते एक्स इज इक्वल टू -0.12 इज इक्वल टू -0.12 तो 1 2 मैंने ये हम कहीं 1 2 रिपीट होती तो सामान मुझे देखो 100 गुण देली 100x इज इक्वल टू तो ये जो बार रिपीट भितर गोटे बार एपटू पड़े से जेहतु आम 100 गुण दे तो -12.12 पुणी 1 2 1 2 भी रिपीट हम ना सामान के 12.12 मैं 1 2 1 2 चलना एमती रिपीट हम तो 100x रु पुणी एक्स को मुझे फेटिली सामान जो -12.12 रिपीट ये देखो ये कहीं प्लस होती तो ये माइनस ये हवा कथा कौन एक्चुअल तो -1 2.12 रो बार
माइनस माइनस जीरो दशमिक एक दुई रार तो ये जो माइनस माइनस टा खुला है कि डायरेक्ट सीधा सड़क मुझे प्लस कर देजी तो प्लस कर देला पर कौन है तो ये जेहेतु ये माइनस ये प्लस तो कटिज करदेला आगे कहते माइनस बार दैट इम्प्लाइज एक्स इज इक्वल टू माइनस बार युक्त नाइंटी नाइन ठीक अच्छे तो आ गोटे रहा तो यहाँ टे देख दिखुद तो ये अच्छे एक्स रही पॉइंट जीरो वन थ्री जीरो फाइव तो ये जीरो फाइव बार अच्छी तो पौनपनिक चिन्ह अच्छी तो आम देखो केत बाट जा तो शून्य एक तीन अच्छी दशमिंदु पर आहरी बड़का तापर देखिए जीरो फाइव रिपीट हो तो आम टोटा जब शून्य एक तीन को प्रथम एपटू का तो कैसे हो हजार गुणिया पड़ो कहीं तीन टा एक तीन टा शून्य वाला गुणले हजार गुणले जाए तीन टाइप आसो तो कैसेगा शून्य एक तीन पड़े आईलापट को शून्य तो मूल्य आना आम पट रही तेरह दशमिक शून्य पाँच रिपीट रहा अर्थात एक तीन शून्य एक तीन एपट को पड़े आईला तो ये रहा कैसे शून्य पाँच रिपीट है तो देखो तो जीरो फाइव रू गोटे आमको जीरो फाइव की भी आने पड़ो कहीं जीरो फाइव आने फेड़ हम तो सामान देखो जेहतु आम हजार नहीं थे तो पुणी शहे आम गुणिले एपटर तो ये कौन है पुणी गोटे जीरो फाइव एपट को पड़े आईला तो कहीं जीरो फाइव जीरो फाइव जीरो फाइव अच्छे गोटे जीरो फाइव पड़े आईला तो एक तीन शून्य पाँच दशमिक शून्य पाँच बाहर रहा तो आम ये जो रहा तो एक लक्ष लक्ष फेड़ मान हजार एक्स आम फेड़ दबा तो तो एक लक्ष रु तो हजार एक्स फेड़ा तो ये कैसे हम ये एक लक्ष जो थी एक तीन शून्य पाँच दशमिक शून्य पाँच फेड़ाण तो ये तेरह दशमिक शून्य पाँच रिपीट तो ये तो शून्य पाँच अभी पड़ेगा कहीं आम जो फेड़िया एक तीन शून्य पाँच दशमिक शून्य पाँच तो कैसे हम एक तीन दशमिक शून्य पाँच एमती फेड़ तो शून्य पाँच बार शून्य पाँच बार फेड़ दी गल तो पाँच तीन गल के दुई तो दस रही गल नौ दुई अच्छे दुई एक एक दुई नौ दुई है तो एक दुई नौ दुई विभक्त ना सरी नौ हजार नौश एक सी जी गल्ड कैसे एक दुई एक नौ दुई तो कहीं फेड़देलापर आम ये बाहर तो एक सी जी गल्ड एक दुई नौ दुई विभक्त नौ हजार नौ अनेश हजार रहा धन्यवाद तो यह कोड़े नंबर मुझे नंबरटा कहीदे देखो यहाँ कोड़े नंबरटा केवल देखिए मूल्य निरूपण करने सहज देखिए कि टाइमिंग मुझे वरीड तो कोड़े अच्छी तो पॉइंट सिक्स प्लस जीरो पॉइंट थ्री रार अच्छे तो आम जो मिसाई दवा खाली ये कैसे हम छः विभक्त नौ युक्त तीन विभक्त नौ सामान मिसाई देते कैसे जीव छः तीन नौ विभक्त नौ सामान एक ठीक से भाई आउट अच्छी जीरो पॉइंट सिक्स रार माइनस पॉइंट थ्री रार इंटु टू अच्छी तो सामान करदे देखो छः विभक्त नौ माइनस तीन विभक्त नौ गुणन दु तो ये देखो छः विभक्त नौ ये तो गुणी देखे तीन दुनिया के छक्त नौ छार युक्त नौ ना सरी माइनस अच्छी सरी माइनस देटा सन शून्य विभक्त नौ है कहीं तीन रु गुण छा छुक्त नौ छः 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 गल शून्य विभक्त नौ अर्थात निरर्थक सन शून्य तो ताटा देखिए के दशमिक छ रार र स्क्वायर प्लस पॉइंट थ्री रार स्क्वायर प्लस टू इंटु और सिक्स रार हाँ टू गुणन सिक्स रार पॉइंट सिक्स रार इंटु जीरो पॉइंट थ्री रार तो ये देखो ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए भी सूत्र अच्छे अर्थात ए प्लस बी होल स्क्वायर सूत्र पड़े पॉइंट सिक्स रार प्लस पॉइंट थ्री बार रोल स्क्वायर सर ये कर दिखाँ छ विभक्त नौ प्लस तीन विभक्त नौ र होल स्क्वायर सामान नौ विभक्त नौ कहीं मिसाई दवा जेहतु लब हर सामान अच्छी लब को लब मिसाई दवा छः तीन नौ विभक्त बार रोल होल स्क्वायर मैंने एक स्क्वायर इज इक्वल टू एक बहुत सहज देखिए केवल मन रखा कथा जदि दशमिक छ गोटे बार रोचे सामान छः विभक्त नौ दशमिक छः छः जब डबल बार रोचे तो छः छः पॉइंट नौ नौ यहाँ ही केवल ट्रिक फर्मुला पौनपनिक फर्मुला तो करिया तो आउ कौट रहा आई भीटा पॉइंट सिक्स बार र होल स्क्वायर हाँ सब तो कल बोले ना प्लस पॉइंट थ्री रार र होल स्क्वायर प्लस टू इंटु पॉइंट सिक्स रार इंटु पॉइंट थ्री रार तो यहाँ कल बोधे ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर सूत्र पकईली तो पुण भी सी ए प्लस बी रोल स्क्वायर सूत्र अच्छे से रिपीटेशन दरकार ना तो मुझे कहीदेवी पॉइंट सिक्स रार र होल स्क्वायर माइनस
0.3 बार र स्क्वायर हाँ तो ठीक है 6 वियोग तो 9 र स्क्वायर माइनस 3 वियोग तो 9 र स्क्वायर सने का 636 वियोग तो 81 माइनस 9 वियोग तो 81 पहले एटा स्क्वायर खाली वर्ग कर देले 6 र वर्ग कर देले 36 9 र वर्ग कर देले 81 तो हमें खाली फेड़ी दवा 36 रु 9 पळियो आ र 27 वियोग तो 81 तो आमे ताको सुम माने को 27 3 81 माने 1/3 27 3 81 हम तो लघिष्ठ भी करि परिया तो ठीक अछि तापर दे जे के 0.0 तापटा दे छी देखो 0.63 रो होल क्यूब और प्लस 0.3 बार रो होल क्यूब इ प्लस 3 0.6 0.6 रो बार दे छी 0.3 रो बार दे छी तो एट देखि दियंतु तो a प्लस b तो हां 3 प्लस 3 a प्लस b a क्यूब प्लस b क्यूब तो एटा एक्चुअल देखो तो 0.6 दे छी a प्लस b रो होल क्यूब सूत्र हो तो एटी बहिरे तो छाडी दे छी तो एटा a प्लस b हो कहिना सेटा से तार फार्मूला अनुसार करी छी तो प्रिंटिंग मिस्टेक तो समान के दे छी 0.60 0.6 a प्लस b रो होल क्यूब सूत्र पकाय दो तो a प्लस 0.3 रो होल क्यूब समान है जो 6 वियोग तो 9 प्लस 3 वियोग तो 9 रो होल क्यूब समान है जो केते 6 3 9 9 वियोग तो 9 रो होल क्यूब समान है जो 1 रो होल क्यूब समान है ला 1 तो ता पॉइंट भी ठीक से बोला दे छी a माइनस b रो होल क्यूब सूत्र पडियो तो a क्यूब माइनस b क्यूब माइनस 3 इनटू a b इनटू a माइनस b तो a माइनस b रो होल क्यूब को कह दियो तो समान कते दे छी तो पॉइंट ता परडा v टू y ता कते दियो 0.6 रो बार दे छी माइनस 0.3 रो बार दे छी तो एरा सूत्र हो तो होल क्यूब पडियो सही फार्मूला रे अछि कहे तार सूत्र देखि दियो तो a क्यूब माइनस b क्यूब माइनस 3ab इनटू होल इनटू a माइनस b तो हेटा होची a माइनस b होल क्यूब रो सूत्र तो एटा जो बले a प्लस b होल क्यूब रो सूत्र ठीक से बले तो एटे देखि दियंतु तो 6 वियोग तो 9 माइनस 3 वियोग तो 9 रो होल क्यूब समान हेला देखि दियंतु 3 6 3 गले तो 3 वियोग तो 9 तो होल क्यूब समान 3 3 9 समान 1 वियोग तो 3 रो होल क्यूब समान 3 3 9 3 27 1 वियोग तो 27 हे गेला धन्यवाद तो या परे मु 2b छाड़ी भी तो पार्ट 1 पार्ट 2 करी छाड़ी कहिना बहुत बड़ो वीडियो हो जाउ छी धन्यवाद।